बच्चों का अंग बेहद ही नाजुक होता है। एक छोटी सी खरोच आपके बच्चे के जिस्म से रक्त तक निकाल देती है। लेकिन आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ बच्चे तेजी से बहुत कुछ सीख लेते हैं, तो वहीं कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो सीखने में काफी समय लगाते हैं, जिसका कारण आप कई बार प्राकृतिक का समझ लेते हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि घर का माहौल भी इसका एक कारण होता है, जिससे आप अभी तक अनजान हैं। लेकिन आज हम आपको इस वीडियो के जरिए बताएंगे कि आखिर बच्चे के ना सीखने के पीछे की असली वजह क्या होती है, जिससे आपका बच्चा काफी देर से बहुत कुछ सीखता है। जी हाँ, इसका एक कारण शोरगुल है। अगर आपका बच्चा शोरगुल में रहता है तो इससे उसकी केंद्रीय क्षमता यानी उसके कंसंट्रेट पर बेहद ही नकारात्मक असर पड़ता है, जिससे उसका मन पढ़ाई लिखाई में नहीं लगता। इसके अलावा शोरगुल माहौल में रहने से आपके बच्चों को कुछ भी जल्दी से याद नहीं होता, साथ ही वह हमेशा अपने मानसिक बीमारियों से परेशान रहता है, साथ ही कुछ भी नहीं सीख पाता। तो वहीं शोरगुल के कारण आपके बच्चों की एकाग्रता क्षमता पर बेहद ही गंभीर असर पड़ता है, जिसके कारण आपके बच्चों को कुछ भी सीखने में काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है। तो वहीं आगे आपको बताते चले कि शोरगुल से आपके बच्चे के हृदय गति पर बेहद ही खतरनाक असर पड़ता है। तो बेहतर होगा अपने बच्चों को शोरगुल से जितना हो सके उतना दूर रखें। किरण हेल्थ डेस्क से रानी की रिपोर्ट।